सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सैमसंग डिवाइस में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते वक्त अगर आपका साउंड वर्क न करे, आपका साउंड नहीं आ रहा है, तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। ओके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब भी अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के टाइम पे साउंड की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम देख लेते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग में कि साउंड ऑन है या फिर नहीं। ओके। तो सिंपल आप नोटिफिकेशन बार से डायरेक्टली जा सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे हम टैप करेंगे, लॉन्ग प्रेस करते हैं। तो अगर आपका नो साउंड सेलेक्ट होगा तो सिंपल आप उसको मीडिया साउंड यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप लोग माइक यूज़ कर रहे होगे तो मीडिया साउंड्स एंड माइक आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है। तो यहाँ से आप लोग का अगर मतलब सेटिंग से ऑन है साउंड, फिर भी आपको अगर साउंड नहीं आता है, तो एक बार आप लोग जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करें, रीसेट पे क्लिक करें और एक बार आल सेटिंग्स का आप लोग रीसेट करें। ठीक है। इसमें आपके स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। ठीक है। तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है। काफ़ी चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अगर ये तरीके यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, तो हो सकता है ये प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो। अब अगर प्रॉब्लम होगी हार्डवेयर की, तो उस सिचुएशन में आपको अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ेगा। ओके। सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।